मोदी ने जब घोटालेबाजों का रास्ता रोका, जब बिचौलियों की कमाई बंद की, तब से इनका पारा सातवां आसमान पर पहुंच गया है। क्या बयान दिया है आपने भाई, वाह वाह वाह। एक मिनट, क्या कर रहे हैं आप? एक मिनट। और इसलिए मैं कहता हूं, भ्रष्टाचार हटाओ। और वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं भ्रष्टाचारी बचाओ। अच्छा, हमको सिखा दिया है। लेकिन ये सारे लोग कान खोल के सुन ले, ये मोदी को कितनी भी धमकियां दे दें, भ्रष्टाचारियों को जेल जाना ही पड़ेगा, ये मोदी की गारंटी है। बस ये सब दोगलापन है, मैं तेरा दोगलापन उतारता हूँ। अब हिमंता बिस्वा शर्मा 10,000 करोड़ शारदा चिट फंड स्कैम का आरोप, अब बीजेपी में है। नवीन जिंदल 21,000 करोड़ कोलगेट स्कैम का आरोप, अब बीजेपी में है। अशोक चव्हाण आदर्श हाउसिंग सोसाइटी स्कैम का आरोप, अब बीजेपी में है। अजीत पवार 70,000 करोड़ महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक स्कैम का आरोप, अब बीजेपी के साथ है। प्रफुल पटेल 30,000 करोड़ एयर इंडिया स्कैम का आरोप, अब बीजेपी के साथ है। शुभेंदु अधिकारी 10,000 करोड़ शारदा चिट फंड स्कैम का आरोप, अब बीजेपी में। मैन आदमी हरामी कमीना। 2014 से 25 ऐसे ओपोजिशन लीडर्स हैं जिन पर करप्शन के आरोप लगे थे, और अब उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर लिए। और ये करप्शन के आरोप बीजेपी ने ही लगाए थे खुद। इनमें से 23 के ऊपर जो अब करप्शन केसेस चल रहे हैं उन्हें भुला दिया गया है। इतना ही नहीं, इस इलेक्शन में लड़ने वाले 28% बीजेपी के कैंडिडेट्स एक्चुअली में बाकी पार्टियों से डिफेक्ट होकर बीजेपी में आए हुए हैं। अरे कहना क्या चाहते हो? इतनी बेशर्मी से इतना बड़ा झूठ सिर्फ वही इंसान बोल सकता है जो मानकर बैठा हो कि भाई जनता तो बेवकूफ है, मैं जो बोलूंगा वो अंधाधुंध मेरी बातों में विश्वास कर लेंगे। मोदी जी आपको शर्म नहीं आती? नहीं। म्यूजिक। मैं चाहे ये करूं, मैं चाहे वो करूं, ईडी से छापे पड़वाऊं, लोगों को फर्जी फंसवाऊं, मुझे खोले सज्जो बोले उनको जेलों में भिजवाऊं, आलोचना मेरी कोई करना नहीं, मेरे खिलाफ कुछ भी कहना नहीं, किसानों पर मैं चाहे लाठी पड़वाऊं, अडानी संग यारों मैं दोस्ती निभाऊं, घूम घूम के दिन भर बस मैं फोटो खिंचाऊं, मणिपुर का नाम है तो मुंह छुपाऊं, गरीबों को देता जाऊं महंगाई की चोट, ईवीएम से सरकार बनाऊं, बाढ़ में जाए वोट, मुझे कोई रोके नहीं, मुझे कोई टोके नहीं, कोई साथी ऐसा नहीं जिसे दिए धोखे नहीं, मंदिर मस्जिद करके असली मुद्दे भुलाऊं, झूठे वादे करके जनता को मैं बहकाऊं, सब कुछ बेचू बेचू चाहे भेल या फिर गेल, जनता को मैं मूर्ख समझू समझे ना मेरा खेल, मैं चाहे ये करूं मैं चाहे वो करूं, मेरी मर्जी मेरी मर्जी, बहुत हुई है तेरी मर्जी, अब चलेगी जनता की मर्जी।